शुक्र है अपना बिगेस्ट सर्विस सेंटर पर पहुंच चुका है। एंड या मेन कंसर्न आगे से नॉइज़, आगे को नॉइज़ से कि लाइक तपाईँको यो अहिले हाम्रो कम्पनीबाट एसपिएक्स छ जति पनि यो हिमालयनको आउँदैछ हजुर यसको यहाँ बल्डेसर हुन्छ, यसको नाइट टर्क अलिकति बढाउनुपर्छ। हजुर यसको टर्क चाहिँ बढाउनु पऱ्यो, त्यो बढाउनुपर्छ। त्यो बढाएपछि हामीले अच्छा आवाज यहीँबाट आएको हजुर हजुर आवाज चाहिँ यहाँबाट आउँछ। अफ रोडिङमा आउँदैछ, नर्मल त्यो पिच रोडमा आउँदैन। अफ रोडिङमा चाहिँ अस्ति चाहिँ ढिजो गरेर यस्तो 2 दिन चाहिँ कि हजुर मतलब के प्रब्लम उयो नै होला भनेर नि। अलिक टाइट गर्नुपर्छ। यो चाहिँ नयाँ हिमालयन कमन हो यो, कमन नै छ अहिले। अच्छा अब सर्भिस सेन्टरलाई टाइट चाहिँ गरायो, टाइट गराउनुपर्छ फर्स्ट सर्भिस। हुन्छ। सो व्हाट्स अप पीपल, दिस इज अर्जुन हियर एंड वंस अगेन वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल देसी ब्लॉगर। तो कैसे हो गाइस आप लोग, होप कि आप सब अच्छे अच्छे ही हुए ना। सो गाइस या चलो फाइनली हम पहुंच चुके हैं रॉयल एनफील्ड के सर्विस सेंटर पर। एंड आज ना गाइस मतलब जितना भी प्रॉब्लम था उसको लेकर यहाँ पर आ रहे हैं एंड एकदम चकाचक बनाएंगे हमारे नए बीस्ट को। सो फिलहाल अभी मैं हूँ दार्जिलिंग पर, अंदर यहाँ पर हमारे बाइक का काम शुरू होने को है, तो जैसे शुरू होगा वैसे ही ना आपको दिखाएंगे। एंड जो आवाज़ था गाइस जो इरिटेट कर रहा था वो आवाज़ एक्चुअली अभी ना जितना भी नया हिमालयन है उस पर मतलब ये कॉमन है, तो वो कटा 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 जो आवाज़ हम कर रहे थे यहाँ पे भी मतलब एक ही बार में बताया कि हाँ ठीक है चलो कोई नहीं, उसको हम ठीक कर लेंगे क्या कर, तो उसके ऊपर अभी काम करना पड़ेगा। मैं सारा जानकारी आपको देने वाला हूँ कि लाइक फर्स्ट सर्विसिंग का कॉस्ट क्या है, क्या क्या चीज़ फ्री है, ठीक है गाइस, सारी चीज़ आपको दे देंगे। बट फिलहाल के लिए ऑफ रोड करके ना चक्कर हुलिया बहुत ही नाजुक होता हूँ, इनफैक्ट पूरा धूल मिट्टी। एंड यहाँ पर वो वॉशिंग का फैसिलिटीज़ नहीं है, तो फिर मुझे घर ही में करना पड़ेगा वॉशिंग। तो क्या चाहिए, तो ये रहा धूल मिट्टी मूल खारा का, एंड इसे मूल के रखे थे। ये लिखना है, ये निकला इनका तेल कसरी चाहिँ कालो होइन, ये ठीक है मोबिल होइन यो 500 किलोमिटर चेन्ज गर्नुपर्छ नि त कम्पनीकोबाटै। अब तपाईँको भित्र चाहिँ नयाँ इन्जिन हुन्छ नि त, त्यसले गर्दा तपाईँको चेन्ज गर्नुपर्छ। मोबिल त नयाँ हुन्छ नि त, नयाँ हुन्छ है, इन्जिनभित्र नयाँ हुन्छ कि, तर त्यो केही भित्र केही हुन्छ कि रस्टहरू त्यो निस्किन्छ फर्स्ट सर्भिसिङ। अब तपाईँको सेकेन्डमा 5000 हुन्छ। खास त कम्पनीको कति लिटर क्यापेसिटी हो यसमा तपाईँको 2 लिटर। रहा इनका ब्रेक, सो ये रहा इनका ब्रेक पैड, ऐसे जो निकला। मुझे भी चेक करना पड़ेगा कैसे निकलना तो सिंपल रहेछ है। मलाई हाल्दा भन्नु ल, हामी नखोज्नु कहिले, आफै चाहिँ नखोज्नु। सो ये आगे का ये एक्चुअली बस साफ सफाई हम कर रहे हैं, नो चेंज, नथिंग टू चेंज। एक ही पार्ट्स यहाँ पे चेंज होता है वो, एंड दैट इज़ ऑयल फिल्टर। सो ऑयल फिल्टर यहाँ पे लगा हुआ है। सो दिस इज़ द वन एंड दिस इज़ द लुब्रिकेंट विच इज़ 2.1। सो ये अभी हमने निकाले ऑयल फिल्टर यहाँ से, एंड अभी ये नया लगने को है सब ऑयल फिल्टर है। सो अभी ये यहाँ पर लगेगा। एक्चुअली बड़े सीसी का बड़ा मतलब डिमांड रहता है उनका, मतलब अभी तक मैंने शायद ही स्ट्रेंजर के साथ वो क्या बोलते हैं मोबिल फिल्टर नहीं देखे थे, और यहाँ पर आते हैं मोबिल फिल्टर। अभी कुछ ऐसा
चलो भाई मूवी भी लगना हुआ एंड अब ना निश्चित रहे अगले 5000 किलोमीटर तक। इट्स 600 एंड कितना किलोमीटर में हमने लाए, लाइक 622 किलोमीटर दौड़ाने के बाद एंड अब के 5800 में हम करेंगे, 200 और एक्स्ट्रा बढ़ाएंगे क्या करते हैं। सो अच्छा चीज़ ये हुआ कि यार मतलब हम लेटली आए लाइक 2 बजे के करीब एंड हमें खाली मिला, नहीं तो कह रहे थे सुबह काफ़ी रश था क्या कर यहाँ पे। सो हमारा भाई वहाँ पर काम करता हुआ एंड अच्छा लगा मुझे यहाँ का सर्विस। इनफैक्ट अगली बार सोचूंगा यहाँ पे कॉल करके, अगर यहाँ पे होता है तो यहीं पे आना पड़ेगा, क्योंकि वो हसल फ्री रहेंगे हम। नीचे जाएंगे तो फिर वो लाइन में लगना पड़ेगा, वहाँ पे पूरा दिन भर जाता है एंड यहाँ पर अगर कॉल करके आएंगे ना सही समय पर तो फिर 1 घंटे में काम तमाम एंड देन मूव ऑन, क्या कहते हो। सो या दिस इज़ माई फर्स्ट सर्विसिंग ऑफ आवर बीस्ट गियर। सो ये सर्विसिंग करने के बाद अब देखते हैं आगे का सफ़र किस तरीके का हो। एंड लाइक काफ़ी भाई लोग वो मैसेज कर रहे हैं कि अगला ट्रिप, नेक्स्ट ट्रिप, लॉन्ग राइड, फलाना ढिमकाना, वो होगा, ज़रूर होगा। एक बार कंफर्मेशन मिलने पर अपडेट हम कर देंगे एंड उसके बाद रॉक करेंगे, क्या कहते हो। यो केटाकेटी गर्ने मेन प्रब्लम चाहिँ के पऱ्यो? ह्यान्डलको बल रेजरको हुन्छ कि, ह्यान्डलको बल रेजर घुम्नु है, त्यो अलिकति टाइट गर्नुपर्छ। ओके। सो आवाज़ गाइस, जो हैंडल का बॉल रेजर है ना गाइस, वो लूज़ हो रखा है, तो उसके चलते वो जो नॉइज़ प्रोड्यूस हो रहा है इरिटेटिंग वाला, तो उसी को लेकर अभी ना खोल कर वो टाइट करना पड़ेगा। सो पहले हैंडल को खोला जाए, हमारे भाई यहाँ पर मेहनत करता हुआ। So this is the one which we have to tighten. गाइस, जहाँ से नॉइज़ प्रोड्यूस हो रहा था ना, उसी को अभी हम टाइट कर रहे हैं। सो दिस इज़ द मेन रीज़न, जब ऑफ रोडिंग करते वक्त आवाज़ आ रहा था। सो गाइस, चोर पकड़ा गया कि मतलब कैसे, रीज़न क्या था वो नॉइज़ प्रोड्यूस होने में। तो बॉल रेजर का जो बैरिंग है ना वो लूज़ हो रखा था एंड ये सारे जो मतलब अभी 452 आ रखा है, तो उन सब में सारे की सारी प्रॉब्लम यही एक ही निकल के आ रहा है। सो दिस इज़ दी लाइक ज़्यादा घबराने का नहीं, बस नॉर्मल सा है। सर्विस सेंटर जाना है एंड देन वो बॉल रेजर बैरिंग को टाइट करना है, दैट्स इट, दैट्स ऑल। एंड अभी देखते हैं टाइट तो की, अब कितना काम करता है वो भी देखना पड़ेगा ना। काम हो चुका है, टेस्ट राइड के लिए लेके जा चुका है एंड जैसे आएगा वैसे हमें ऐसे रफू चेक करवाने को है। सो देखते हैं सर्विस क्लोज क्या है, पहला सर्विसिंग का आफ्टर 500 किलोमीटर के बाद एंड अभी दूसरा सर्विसिंग होगा मेरा 5000 किलोमीटर दोनों के बाद। सो फिलहाल देखते हैं। अभी वो जो नॉइज़ प्रोड्यूस हो रहा था, जो इरिटेट हमें कर रहा था बार बार, वो एक्चुअली बॉल रेजर बैरिंग जो था वो लूज़ हो रखा था, तो उसको भी टाइट कर दिया हमने। हाँ, मैंने जैसे आपको दिखाया, मैंने तो टाइट नहीं की, यहाँ पे भाई लोग ने की। एंड अब देखते हैं कैसा होगा सीन ऑफ रोड का, और टहल का मचेगा। सो ये आया बिल हमारा सर्विस कोस्ट का। गाइस, यार पहला सर्विसिंग हो चुका है हमारा इस बीस्ट का। नामकरण तो नहीं हुआ है, नामकरण जल्दी से करेंगे एंड इनको भी एक नाम तो देना बनता है ना। तो हेयर इज द बिल ऑफ फर्स्ट सर्विस कोस्ट ऑफ माय बीस्ट एंड यहाँ पर हमने चेंज किए एक फिल्टर ऑयल एंड उसके बाद लुब्रिकेंट ऑयल एंड उसके बाद चैन लुक, चैन क्लीन, दैट्स इट। तो ये 3 चीज फर्स्ट सर्विसिंग में हुआ हमारा बीस्ट का। एंड कॉस्टिंग सबसे ज़रूरी रहता है कि आपको मतलब पता चलना चाहिए ना कि फर्स्ट कॉस्ट ऑफ
रॉयल इनफील्ड हिमालयन 452। फर्स्ट कॉस्ट 1550 का आया। यहाँ पर लेबर चार्ज एक्सक्लूडेड है, तो फोर्थ सर्विसिंग तक लेबर चार्ज एक्सक्लूडेड है। तो यार मतलब देखते हैं आने वाले टाइम पर, लाइक अगर पार्ट्स वगैरह चेंज करना है तो उसका अलग से आपको देना पड़ेगा, जैसे कि हमने अभी यहाँ पे दिए। तो फर्स्ट सर्विस कॉस्ट आया 1550 रुपीज़ का अपना ईस्ट बेस्ट का। एंड जो मेन कंसर्न था, प्रॉब्लम था हमारा इस बाइक को लेकर, वो ये था कि इनका जो नॉइज सामने से जो खटक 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 करके आ रहा था ना, प्रोड्यूस हो रहा था, वो यहाँ पर सही बनता हुआ। एंड जो प्रॉब्लम था, मैंने आपको जैसे कि कहा, यहाँ पर जो बॉल रेज बेरिंग है ना गाइस, ये हैंडल को खोल कर उसको निकाल कर हल्का सा हम टाइट कर दिए, जैसे कि वीडियो में हमने दिखाया। एंड उसके बाद से गाड़ी एकदम मक्खन की तरह यहाँ पे दौड़ता हुआ। मैंने ट्राई भी की 2-4 घंटे, लाइक मैं अच्छे से मतलब घुसाया भी है, उसके बाद भी नो नॉइज एट ऑल। बट इन लॉन्ग टर्म अगर हम राइड करेंगे वो प्रॉपर मूल खड़का वाले लेक जैसे टेरेन पर, तो वहाँ पर मुझे चेक करना है कि इनका नॉइज कैसा आता है, नॉइज फिर से आवाज़ आता है कि नहीं, वो डिपेंड करेगा। तो लेट्स, अभी भी मैं डाउटफुल हूँ कि पूरी तरह से काम हुआ कहकर, अगर होता है तो फिर बहुत सही है। तो नया ट्रिप शुरू जल्दी ही होगा गाइस। एक बार नंबर प्लेट एंड आरसी बुक आए, काफ़ी भाई लोग मैसेज कर रहे थे कि भैया मतलब अगला ट्रिप कब होगा कहकर। अगला ट्रिप होगा इस 20 के साथ जल्दी, बट अभी ये चक्कर है नया नंबर प्लेट एंड देन आरसी बुक, जो कि बहुत ही जरूरी चीज़ है, ये नहीं आया है। तो जैसे ही ये आएगा, मतलब एक ट्रिप तो कंफर्म हो चुका है, वो भी धमाकेदार वाला, बहुत ही मतलब मजेदार वाला। सो विद दिस गेस मैं स्विच वीडियो को भी यहीं पेन कर देता हूँ। एंड इफ डू लाइक द वीडियो प्लीज लाइक बटन, लाइक कर देना वीडियो को, कमेंट कर देना, शेयर कर देना, एंड इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। टिल देन स्टे ब्लेस्ड, बाय बाय।